नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम ताम्र सिंदूर के बारे में चर्चा करेंगे। पारद गंधक और ताम्र के योग से बनने वाला यह रसायन उष्ण वीर्य है। यह रक्त विकृति जन्य रोग में बहुत फायदा करता है। ताम्र सिंदूर यकृत प्लीहा के रोग और अम्लपित्त तथा अपस्मार को दूर करने वाला एवं शूलनाशक है। इसके प्रयोग से शरीर में होने वाले आक्षेप तथा खल्ली वाइटे आना बंद हो जाता है। पुराने मंदाग्नि रोग तथा परिणाम शूल के लिए बहुत उत्तम गुणकारी माना जाता है। आंतों में होने वाले क्षय रोग की उत्तम औषध है। आमाशय के लिए यह बल्य तथा आंतों के लिए ग्राही एवं उत्तम कीटाणुहर है। अतः विसूचिका की सभी अवस्थाओं में उत्तम लाभकारी है। यह आंतों की वात नाड़ियों के क्षोभ को शांत करने के कारण शूल को नष्ट करता है। हृदय तथा श्वास की बढ़ी हुई गति को कम करता है। नाड़ी संस्थान में यह बल पहुंचाता है। त्वचा के विकारों को दूर करने के लिए यह उत्तम दवा है। इसके प्रयोग से बढ़ी हुई प्लीहा और यकृत कम हो जाता है। आमाशय में उत्पन्न हुए कर्कट स्फोट में और वात कफ प्रदान मासाबुर्द में ताम्र सिंदूर का अच्छा प्रभाव देखा जाता है। इसके प्रयोग से पित्ताशय की सूजन कम हो जाती है, जिससे पित्ताशमरी नहीं हो पाती और यकृत से पित्त का स्त्राव ठीक तथा नियमित रूप से होने लगता है। अतएव यह यकृत शोथ वृद्धि जन्य जलोदर में अत्यंत लाभ करता है। ताम्र सिंदूर लेखन गुण के कारण पाचन संस्थान की कफ ग्रंथि और गुल्म रोग में बहुत फायदा करता है। हैजा की अंतिम अवस्था में जब हृदय दुर्बलता के कारण नाड़ी क्षीण हो गई हो और शरीर ठंडा हो गया हो, तो ऐसी अवस्था में ताम्र सिंदूर जवाहर मोहरा नंबर 1 या मोती पिष्टी एवं कपूर के साथ देने से बहुत फायदा करता है। हैजा की प्रारंभिक अवस्था में इसके प्रयोग से हैजे के कीटाणु मर जाते हैं तथा हाथ पैर में होने वाली ऐंठन भी कम हो जाती है। ताम्र सिंदूर मांसपेशियों को बल देता है। हिक्का रोग में भी विशेष फायदा करता है। वात और कफ प्रदान हिक्का में ताम्र सिंदूर आदि रत्ती, स्वर्णमाक्षिक भस्म 1 रत्ती, बिजौरा नींबू के रस में देने से बहुत शीघ्र लाभ होता है। वातजन्य खांसी में, जिसमें बहुत सूखी खांसी आती हो, कफ नहीं निकलता हो, खांसी विशेष जोर पकड़ती जा रही हो, खांसते खांसते शरीर में खिंचाव होने लगे, श्वास भी रुकने लगे तथा मुंह नीला पड़ जाए, ऐसी अवस्था में ताम्र सिंदूर आधी रत्ती, प्रवाल भस्म 1 रत्ती, सितोपलादी चूर्ण 2 माशे में मिलाकर च्यवनप्राश के साथ देने से अत्यंत लाभ करता है। ऊपर से द्राक्षारिष्ट 2.5 तोला बराबर जल से मिलाकर देने से और उत्तम लाभ करता है। बमन की उग्रावस्था में ताम्र सिंदूर 1 रत्ती, मयूर चंद्र का भस्म 2 रत्ती, पीपल वृक्ष की छाल की भस्म 4 रत्ती एकत्र कर शहद मिलाकर चटाने से शीघ्र लाभ होता है। बालकों के आक्षेप जन्य रोग में ताम्र सिंदूर आधी रत्ती, स्वर्ण भस्म 1/4 रत्ती, जटामासी चूर्ण 1 मासे के साथ सेवन कराने से आक्षेप शांत हो जाता है। भयंकर कष्टरज यानी रजोरोध में, जिसमें पेट और छाती में तीव्र दर्द हो, दर्द के मारे स्त्री चीखती हो और अंट संट बोलती हो, साथ ही उल्टी भी होती हो, जी मचलाता हो, हाथ पांव में खिंचावट हो, ऐसी अवस्था में ताम्र सिंदूर आधी रत्ती संबालू बीज, सौंठ, एलुआ और दालचीनी का चूर्ण 2 माशे में मिलाकर कुमारी आसाब के साथ देने से शीघ्र लाभ होता है। हैजे में अत्यंत पतला सफेद दस्त होता है। प्यास ज्यादा लगे, रोगी की संपूर्ण देह में ऐंठन हो, नाड़ी की गति बिल्कुल क्षीण हो गई हो, मुखमंडल नीला तथा होठ काले पड़ गए हों, ऐसी अवस्था में ताम्र सिंदूर
आदिरत्ती, कस्तूरी आदिरत्ती, भीमसेनी कपूर आदिरत्ती, इन सबको एकत्र मिलाकर शहद के साथ देना चाहिए। ऊपर से सौंफ या अजवाइन का अर्क 2 तोला पिला दें। इससे हृदय सशक्त होकर नाड़ी की गति सुधर जाती है, दस्त भी कम होने लगते हैं, फिर क्रमशः रोगी अच्छा होने लगता है। अपस्मार रोग में होठ नीले पड़ गए हों, मुख से झाग निकल रहा हो, आंखों की पुतलियां टेढ़ी पड़ गई हो, रोगी रोता या चीखता हो, दांतों को चबाता हो, ऐसी दशा में ताम्र सिंदूर 1 रत्ती लौह भस्म आदि रत्ती शहद में मिलाकर चटाएं तथा मास्य आदि क्वाथ पिलाएं। इससे शीघ्र लाभ होता है। ताम्र सिंदूर शुद्ध तामा, शुद्ध पारा, शुद्ध गंधक आदि के मिश्रण से बालुका यंत्र के माध्यम से यह रसायन बनाया जाता है। ताम्र सिंदूर 1 से 2 रत्ती शहद, पान या तुलसी के पत्तों के रस से सुबह शाम देने से अत्यंत लाभ करता है। ताम्र सिंदूर बैद्यनाथ, पतंजलि, संजीव का आदि ब्रांडों में उपलब्ध है, जो कि आप अपने नजदीकी आयुर्वेदिक मेडिकल एवं ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।